गुड इवनिंग टू ऑल स्टूडेंट्स। तो हम लोग बात कर रहे हैं कफ की, और मैं स्क्रीन शेयर करता हूं। गुड इवनिंग टू ऑल स्टूडेंट्स। और अगर आप लोग देखो तो कफ का मतलब मैंने आपको बताया था कि खांसी। कफ का मतलब होता है खांसी। और अगर हम लोग याद करो, आप लोग कफ हमने बताए थे कि दो तरीके के होते हैं, है ना। एक होता है ड्राई कफ और दूसरा होता है प्रोडक्टिव कफ। याद है आप लोगों को? तो एक होता है ड्राई कफ। ड्राई कफ का मतलब सूखी खांसी। और एक होती बलगम वाली खांसी, जिसे हम लोग वेट कफ या प्रोडक्टिव कफ बोलते हैं। दोनों की दवाइयां अलग अलग होती हैं। ड्राई कफ में हम लोग क्या करते हैं? ड्राई कफ में हम लोग कोशिश करते हैं कि खांसी को दबा दें। सूखी खांसी है, कोई पर्पज नहीं है, यूजलेस खांसी है, तो हम लोग इसमें एंटी टस्सिव इस्तेमाल करते हैं। ये एंटी टस्सिव जो होते हैं, एक्चुअली ये ब्रेन में जो हमारा कफ सेंटर है, जहां से खांसी आती है, उस कफ सेंटर को सप्रेस कर देते हैं। तो ड्राई कफ में हम क्या करते हैं? कफ सेंटर को सप्रेस करने वाली दवाइयां देते हैं, क्योंकि सूखी खांसी एकदम यूजलेस है, उसका कोई मतलब नहीं है। लेकिन जो बलगम वाली खांसी है, ये यूजफुल खांसी है, क्योंकि बलगम के साथ जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, जो इन्फेक्शन है, वो भी निकलता है। इसलिए बलगम वाली खांसी में हम लोग ऐसी दवाइयां देते हैं जो बलगम को निकालने में हेल्प करती हैं। ऐसी दवाइयों को हम लोग एक्सपेक्टोरेंट या म्यूकोकाइनेटिक्स बोलते हैं। म्यूकोकाइनेटिक का मतलब ही हो गया म्यूको। म्यूको का मतलब म्यूकस। काइनेटिक, काइनेटिक का मतलब मूवमेंट। तो म्यूकस को मूव करने के लिए म्यूकोकाइनेटिक ड्रग्स हम लोग इस्तेमाल करते हैं, राइट। अब आप देखो, सूखी खांसी की जो दवाइयां हैं, ये आप देख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इनको हम लोग बोलते हैं एंटी टस्सिव। और टोटल 3 ग्रुप हैं। पहला ओपियाइड, दूसरा नॉन ओपियाइड, तीसरा एंटीहिस्टामिनिक्स। अगर हम लोग ओपियाइड की बात करें, तो यहाँ पे कोडीन है। और ओपियाइड की बात करें तो अभी मैं पढ़ाऊंगा आपको। एक्चुअली ये जो है मार्फिन, एक नशीली दवा है। मार्फिन नशे की दवा है, आप सबको पता होगा। ये मार्फिन ग्रुप की ड्रग्स है। और मार्फिन, जैसे आपको पता है कि पेपावर सोमनीफेरम से मिलता है, उसी से कोडीन भी मिलता है। तो बहुत सारी इसमें दवाइयां हैं, 5-6 दवाइयां हैं। एल्कोलाइड्स हैं, मार्फिन भी है और कोडीन भी है। और इन दोनों दवाइयों को हम लोग कफ सेंटर को सप्रेस करने में यूज कर सकते हैं। एडवांटेज डिसएडवांटेज की बात अभी मैं करूंगा। तो ओपियाइड में लेकिन एक प्रॉब्लम है, क्योंकि ये नशे वाली दवाइयां हैं, तो ये नशीली हैं। इनसे एडिक्शन भी हो जाता है, नशा हो जाता है। इसीलिए हम लोगों ने नॉन ओपियाइड्स की डिस्कवरी करी। नॉन ओपियाइड्स क्यों करी? कि सांप भी मर जाए, लाठी भी न टूटे। खांसी ठीक हो जाए, लेकिन मरीज को और कोई प्रॉब्लम फील ना हो। एक तीसरी ड्रग्स है जिनको हम लोग बोलते हैं एंटी हिस्टेमिनिक्स। हिस्टेमिन आपको पता होगा एलर्जी में काम आता है। तो जब एलर्जी होती है किसी को,
तो हिस्टामिन रिलीज होता है। और ये जो है क्या कर रहे हैं, एंटी हिस्टामिनिक्स, हिस्टामिन के एक्शन को ब्लॉक कर रही हैं। क्लोरफेनामिन, डाइमेनहाइड्रेट एंड प्रोमेथाजिन। तो इन सब के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो आज सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे ओपियाइड एंटीटक्सिव। ओपियाइड एंटीटक्सिव, ठीक है। और इसमें जो पहली लाइन है वही मैं लिख दे रहा हूं कि मॉर्फिन एंड इट्स कंजेनर आर द मोस्ट इफेक्टिव एंटीटक्सिव। तो ये बात समझ में आ गई सबकी। पहली बात क्या हो गई कि अगर हम पूछे कि मोस्ट इफेक्टिव कौन है, तो ये इसी ग्रुप की ड्रग है। हम्म। और कौन कौन सी होती हैं, तो हमने कहा था आप इसमें से दो याद कर लेना, एक मार्फिन, सॉरी एक कोडीन और एक फॉलकोडीन। ठीक है, तो ये मोस्ट इफेक्टिव है। अब इसमें से हम लोग सबसे पहले कोडीन यूज करते हैं, तो कोडीन की खास बातें क्या है वो हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो कोडीन के बारे में क्या क्या खास बात है। पहली कि ये कैसे काम करती हैं, तो ये कफ सेंटर के थ्रेशोल्ड को बढ़ा देती है। ठीक है, तो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इंक्रीज द थ्रेशोल्ड ऑफ कफ सेंटर by acting on opioid receptors present in brain। तो समझ में आया, तो ये थ्रेशोल्ड को बढ़ा देती हैं, कफ सेंटर के थ्रेशोल्ड को बढ़ा देती हैं। कफ सेंटर का थ्रेशोल्ड बढ़ जाएगा तो खांसी आनी बंद हो जाएगी। ठीक है, कोडीन को इसीलिए हम लोग रिगार्डेड एज स्टैंडर्ड एंटीटक्सिव, तो रिगार्डेड एज स्टैंडर्ड एंटीटक्सिव तो कोडीन भी हमारा उतना इफेक्टिव है जितना कि हमारा कोई भी स्टैंडर्ड एंटीटक्सिव इफेक्टिव है। ठीक है, दूसरा खास बात क्या है, 'suppress cough for about 6 hours'। 6 घंटे के लिए हमारा कफ सप्रेस कर देता है।
ठीक है, लेकिन इसमें दिक्कत क्या है, साइड इफेक्ट्स देखो आप क्या है, साइड इफेक्ट्स ऑफ कोडीन। तो पहला, कॉन्स्टिपेशन। अगर फिजिकल वर्क नहीं करेंगे तो क्या होगा, कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा, है ना। और ये दवा क्या करती, कोडीन, ये जीआई मूवमेंट को कम कर देती है, तो उससे तुरंत क्या हो जाएगा, कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा। दूसरा, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, एंड ड्राउजीनेस। है ना, ड्राउजीनेस का मतलब स्लीपीनेस, नींद आना। ठीक है, तो ड्राउजीनेस अगर तुमसे पूछे कोई क्या होता है, ड्राउजीनेस का मतलब क्या होता है, तो मोटा मोटा आप याद कर सकते हो, स्लीपिंग इन द डे टाइम। तो जो लोग जो हैं कोडीन का सेवन करते हैं उनको कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा, ड्राउजीनेस हो सकती है, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन हो सकता है। ठीक है। हम्म। तो रेस्पिरेटरी डिप्रेशन एंड ड्राउजीनेस, ये साइड इफेक्ट्स हो गए। अब कॉन्ट्राइंडिकेशन भी लिख लो। कॉन्ट्राइंडिकेशन, तो कॉन्ट्राइंडिकेशन क्या क्या है कोडीन के। तो एक हम लोग क्या करते हैं कि एस्थमेटिक पेशेंट में नहीं देते, कोडीन वाले सिरप हम एस्थमेटिक पेशेंट में नहीं देते। क्यों नहीं देते, क्योंकि जितने भी ओपियाइड्स हैं ये रिलीज हिस्टामिन, इनको देने पे हिस्टामिन रिलीज हो जाता है, और ये हिस्टामिन क्या करता है, प्रेसिपिटेट एस्थमा। तो ओपियाइड वाले जितने भी सिरप हैं वो एस्थमेटिक पेशेंट्स हम लोग नहीं देते, या पेशेंट ने रेस्पिरेटरी रिजर्व अपना बहुत कम कर रखा है, तो पेशेंट विथ डिमिनिश्ड रेस्पिरेटरी रिजर्व। ठीक है, यहाँ पे एक नोट लिखने वाली बात है। जैसे कोडीन क्या था, इसको हम लोग डायरिया में भी यूज कर सकते हैं।
ठीक है, तो इसकी ये खास बात है। तो कोडीन कैन बी यूज in diarrhea because it decreases intestinal movement। इसीलिए जो लोग कोडीन खाते हैं, मॉर्फिन खाते हैं, ऐसे नशा करते हैं, उनको कब्ज की शिकायत हो जाती है। और इसका उल्टा कर दो आप कि डायरिया में अगर कोडीन दे दें तो क्या होगा, कब्ज आपकी रुक जाएगी, डायरिया आपकी क्या होगी, रुक जाएगी, क्योंकि ये क्या करेगी, कब्जियत पैदा करेगी। राइट। रेस्पिरेटरी डिप्रेशन कैसे सर? तो एक्चुअली ये जो ओपियाइड्स हैं, ये हमारे बहुत सारे सेंटर को सप्रेस कर देते हैं। तो रेस्पिरेटरी डिप्रेशन भी कर देते हैं, कफ सेंटर को भी सप्रेस कर देते हैं। राइट। तो यहां तक समझ में आ गया सबको? ठीक है, तो हम लोग कल कंटिन्यू करेंगे। एक्चुअली मैंने बताया था आउट ऑफ स्टेशन है, तो मैं अभी सफर से आया हूँ, तो थोड़ी सी नींद आ रही है मुझे, है ना। तो इतना पढ़ लिया है, पैथो भी कल ही पढ़ेंगे, पैथो आज नहीं करेंगे। ठीक है, तो गुड नाइट। आप लोग इसको याद करना, फिर कल को बच्चे से इसको पढ़ के और हम लोग इसके ट्रीटमेंट पार्ट को समझेंगे कि कहाँ पे क्या दिक्कत है, और क्यों जो है कौन सा सिरप कब यूज करेंगे, कोडीन वाला कब यूज करेंगे, डेक्स्ट्रोमेथार्फन वाला कब यूज करेंगे। राइट, तो ये हम लोग जो है कल सारा डिटेल में देखेंगे। बहुत अच्छा टॉपिक है ना। तो मैं आपको इसको पूरा पढ़ा देंगे, अच्छे से बता देंगे। राइट। तो ओके, बाय बाय, गुड नाइट। गुड नाइट।